देखो ये दोनों किसान लोग अपने खेत में काम कर रहे होते हैं, तभी अचानक इन लोगों को एक बॉक्स दिखाई देता है और उसमें लिखा रहता है कि अगर तुम सामने वाले पेड़ को खुदाई करते हो तो तुम्हें बहुत सारे सोने मिलेंगे। फिर उस पेड़ के पास एक पत्र मिलता है और उसमें लिखा रहता है कि अगर तुम एक बाबा के पास जाओगे तो तुम्हें वह सारे सोने दे देगा। फिर ये दोनों किसान इस बाबा के पास आ जाते हैं, लेकिन आगे जो इन लोगों के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आप चौंक जाएंगे। लेकिन उसे पहले रुक जाओ बेटा, मैं बजरंग बली हूँ। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर से लिख देना। तुम हमेशा अपने जिंदगी में खुश रहोगे। लास्ट में ये दोनों लोग बेवकूफ बन जाते हैं क्योंकि उस बाबा के पास कोई सोना नहीं था।